नमस्कार दोस्तों, मैं फूड चर्चा विद पूजा चैनल पर आपका स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ। मैं आज आपके समक्ष सुट्ठी वटी रेसिपी लेकर प्रस्तुत हूँ, जिसका आयुर्वेद में बहुत ही अच्छे से वर्णन किया गया है और इसका स्वास्थ्य से संबंधित बहुत ही लाभ है। इसमें बहुत सारे औषधीय गुण हैं जो आपके शरीर के दर्द को, कफ को, सर्दी जुकाम सबका नाश करने का गुण रखता है। मैंने इसके लिए लिया है घी में अजवाइन के साथ जीरा। वो दोनों जब लाल हो जाएंगे तो उसमें मैंने ऐड किया है सौंठ का पाउडर, जो सूखा हुआ सौंठ का पाउडर होता है, जिंजर पाउडर, उसे ऐड किया है। इसको अच्छे से चलाने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी गुड़। मैंने गुड़ ऐड कर लिया है। अब इसको अच्छे से चलाएंगे और ये बहुत ही इजी टू कुक है। आप इसे कभी भी बहुत ही 2 से 3 मिनट में बना सकते हैं और ये उन महिलाओं के लिए बहुत ही लाभकारी है, गुणकारी है, जिनकी अभी अभी डिलीवरी हुई है। पोस्ट डिलीवरी के बाद, चाहे वो सी सेक्शन डिलीवरी हो या नॉर्मल डिलीवरी, ये सुट्ठी वटी उसके लिए बहुत लाभकारी है, क्योंकि डिलीवरी के बाद शरीर में बहुत ही दर्द रहता है और बहुत कमजोरी होती है। उस अवस्था में ये सुट्ठी वटी सब उन महिलाओं को बहुत राहत देती है। इसे दर्द निवारक गोली भी कह सकते हैं। और अभी सर्दी का मौसम है तो ये वटियाँ आप बच्चे, बूढ़े और बड़े सभी को दे सकते हैं, जिससे सर्दी जुकाम से राहत मिल सकती है। जी हाँ, इस वटी को आप घर में बनाएं और वीडियो को देखने के बाद आपको अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें और बनाने के बाद कमेंट करके जरूर बताएं कि ये वटी आपको कैसी लगी। और अगर अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे।